الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم قال الله تعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين اللهم رب العزت کی بے شمار درود و سلام راکعت و جہاں سرور کونین سرور کرام تاجدار انبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم عزیزان گرامی آج جس موضوع پر گفتگو کرنے کی سعادت حاصل کرنے لگا ہوں وہ ہے ایمان بالغیب ایمان اور اسلام ان دونوں کا مفہوم بیان کرنے کے لیے علماء کرام کی اصطلاح کے اندر اور عام بھی ایک مشہور ہے حدیث جبریل کے نام سے ایک حدیث ہے جس کو حدیث جبریل کہا جاتا ہے تو آج ہم اس حدیث کو پڑھتے ہوئے اس کا ترجمہ سمجھیں گے کہ اس حدیث کے اندر امام الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت جبریل امین کے درمیان کیا گفتگو ہوئی آپ کے سامنے آیا کلمہ پڑھیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان کا موقع ہے ہدل للمتقین یہ قرآن متقی لوگوں کے لیے ہدایت ہے اب متقی کون ہے قرآن نے خود فرما دیا الذین یؤمنون بالغیب وہ لوگ جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں وہ متقی ہیں اب ایمان لغت کے اندر کامل یقین کو کہتے ہیں پختہ اور محکم یقین یہ ایمان ہے اور غیب کیا ہے ہر وہ چیز جو ظاہری حواس کی پہنچ سے دور ہو جس تک ظاہری حواس کی رسائی نہ ہو ظاہری حواس مطلب ہماری آنکھ ہمارے کان ہمارے ہاتھ ہمارے پاؤں ہماری یہ عقل جس چیز تک نہ پہنچ سکے اور جس چیز کو سمجھنے سے ہماری عقل قاصر ہو اس کو غیب کہتے ہیں آپ ذرا توجہ کریں ہر وہ چیز جو ظاہری حواس کی رسائی سے دور ہو جس کو عقل نہ سمجھ سکے اس کو غیب کہتے ہیں اور اللہ نے فرمایا مومن جو ہیں وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں جب ہمیں کسی چیز کا پتہ ہی نہیں ہے اس پر ایمان رکھتے ہیں کیا مطلب تو ہمارے اس غیب کی اس تعریف کے لحاظ سے جنت غیب دوزخ ہم نے نہیں دیکھی اور فرشتوں کو بھی ہم نے نہیں دیکھا وحی کو بھی ہم نے نہیں دیکھا اور یہ ایسی چیزیں ہیں جن تک ہماری عقل بھی نہیں پہنچ سکتی حتیٰ کہ خود خدا کو بھی ہم نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا اور خدا کی ذات وہ ذات ہے جو ہماری اس عقل میں بھی نہیں آ سکتی اور ہاں ان تمام چیزوں کو سمجھنے کا ذریعہ صرف ایک ذات ہے اور وہ ذات ہے محمد مصطفیٰ اگر ان تمام چیزوں کو ہم سمجھ سکتے ہیں ان تمام چیزوں کو ہم ادراک کر سکتے ہیں ان کو اپنی سمجھ میں لا سکتے ہیں تو ان کو سمجھنے کا ذریعہ صرف در مصطفیٰ پر حاضری دینا ہے جب ہم مصطفیٰ کی بارگاہ پہ پہنچ جائیں گے
मुस्तफा के बरामीन पढ़ के मेरे आका अलैहिस्सलाम की गुरबत में रहकर आपकी सोबत का असर से आपके बैत से आपकी हदीस को पढ़कर हमें खुदा की पहचान की बात हो जाती है। देखो हमें नहीं पता था खुदा एक है, मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर बताया कि खुदा एक है, हमने मान लिया एक है। तो हुजूर को मानने तमाम चीज़ों को समझने का जरिया हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़ात पाक है। तो मोमिनों की शान क्या है, गैब पर ईमान रखते हैं। आप जानते हैं दरियाए दजला के किनारे एक पैदोल तना बैठे लकीरें खींच रहे थे, मट्टी के घर बना रहे थे। आप देखते हैं कि जब नहर सूखी हो, हमने भी कराया है बचपन में, ये रेत गीली रेत के साथ बच्चे घर बनाते हैं और फिर वो खुद ही घर तोड़ देते हैं। तो पैदोल तना वो घर बना रहे हैं और बेच रहे हैं, घर बना कर कह रहे हैं कि जन्नत में घर खरीद लो, जन्नत में घर खरीद लो, जन्नत में घर खरीद लो। अब बादशाह का गुजर हुआ, उसने देखा कि बहलोल मट्टी के घर बना रहा है और कह रहा है कि जन्नत में घर खरीद लो। फरमाया कितने के, बादशाह ने पूछा कितने के बेचोगे, उसने कहा 10 रुपए का। बादशाह मुस्कुरा पड़ा, उसने कहा ये मजनू है, दीवाना है, ऐसे बातें कर रहा है। बादशाह गुजर कर चला गया, उसके पीछे से उसकी मलका सुबैदा आ रही थी, उसने भी वही मंजर देखा कि बहलोल घर बना रहा है और कह रहा है कि 10 रुपए के बदले जन्नत में घर खरीद लो। तो मलका सुबैदा ने 10 रुपए दिए, बहलोल ने एक लकीर खींच कर कहा कि ये तेरा घर है, और वो सुबैदा मलका 10 रुपए देकर चले गए। तो बहलोल ने उसी वक्त 10 रुपए दरिया गजरे में फेंक दिए। सूफिया बताते हैं जब किसी बंदे के सामने मिट्टी और सोने की हैसियत बराबर ना हो जाए तब तक वो असल सूफी नहीं बन सकता। तो देखो उस शख्स ने बहलोल तना ने मलका जुबैदा से 10 दिनार दिए और दरिया में फेंक दिए, कहा जन्नत में तुम्हें एक घर मिल जाएगा। अब वो दिन गुजरा, रात हुई, बादशाह जब सोया उसने ख्वाब देखा कि वो जन्नत में गया हुआ है और जन्नत में एक खूबसूरत महल है और उसके ऊपर लिखा हुआ है मलका जुबैदा। जब बादशाह उस घर के करीब पहुंचा, उस घर में दाखिल होने का इरादा किया तो फरिश्तों ने रोक दिया, आप नहीं जा सकते। कहा ये तो मेरी बीवी का घर है, कहा दुनिया का निजाम और है, यहाँ का निजाम और है। सुबह हुई तो बादशाह पूछने लगा अपनी मलका से, जुबैदा से, बताओ तुमने कौन सा अमल किया है कि जन्नत में मैंने तुम्हारा माल देखा है। तो मलका जुबैदा कहने लगी, कल जब आप गुजर रहे थे दरिया गजरा पर, पहलोल तना जन्नत के घर बना के बेच रहा था, तो मैंने उसको 10 रुपए देकर एक महल खरीद लिया। बादशाह सर पकड़ के बैठ गया, कहने लगा पहलोल ने तुम्हें कहा था। अब फिर दूसरे दिन वो बादशाह अपने इरादे से उस रास्ते पर गया कि शायद आज भी वो पहलोल मिल जाए, मेरा काम बन जाएगा। अब बादशाह गुजरा, जब देखा रियाज अजरे के पास पहलोल फिर बैठा है, खुश हो गया, आज मेरा काम बन जाएगा। जब दोबारा उस बहलोल के पास पहुंचे, कहा क्या कर रहे हो, कहा महल बना रहा हूँ जन्नत में, बेचोगे, हाँ बेचूंगा, कितने का, बहलोल ने कहा अब आधी हुकूमत लगेगी, आधी सल्तनत लगेगी, आधी बादशाही मुझे दोगे तो मैं महल दूंगा। बादशाह कहने लगा कल तुम 10 रुपए का दे रहे थे, आज आधी सल्तनत क्यों, कहा आज तुम देख कर आए हो, बिलते के सौदा करते उस पे नाम कुछ और था। अल्लाह फरमाते हैं अल्लज़ीन युक्मिनून बिल्गैब, मोमिनीन बिलते के खुदा पर ईमान रखते हैं। जिसने खुदा को देख कर माना उसने क्या माना, मानने का हक तो उसने अदा किया जिसने खुदा को देखा नहीं, फिर भी हम कहते खुदा एक है। ये है असल तौहीद, ये है असल ईमान, और यही है असल हकीकत कि बिलते के चीज पर ईमान रखना ये हकीकत होती है और इसका ज्यादा इनाम और फायदा होता है। अगर हम देख कर खरीदेंगे उसका लुत्फ वो नहीं होगा जो बिन देखे खुदा को यकीन रखते हैं। तो मोमिनीन की जान में अल्लाह ने फरमाया वो लोग जो बिन देखे खुदा पर यकीन रखते हैं और नमाज कायम करते हैं। अब देखिए ईमान क्या है, इसको अगर आप हदीस जिब्रील की रोशनी में सुनते हैं, जनाबे उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु आप फरमाते हैं कुन्ना عند رسول الله صلى الله عليه واله وسلم, हजरत उमर बिन खत्ताब फरमाते हैं कि हम बारगाह मुस्तफा में हाजिर थे,
राजा मदीना के पास आप जमा करते तमाम सहाबा हुजूर के पास मौजूद है। इस पर अलैना रजुल फरमाते हैं अचानक एक शख्स आया, एक शख्स हाजिर हुआ शदीद फयात सियाब, फरमाते हैं उसके कपड़े बहुत सफेद थे, बिल्कुल चिट्टे कपड़े थे उसके। चिट्टे कपड़ों वाला शख्स आया शदीद सवाद शाह, फरमाया उसके बाल बहुत सियाह थे, काले रंग के बाल सफेद रंग के कपड़े। तो कहते हैं कि लाल हुआ अलैहि अस्लु सबर, वो जो बंदा आया उस पर सबर का कोई अलामत नहीं थी, सबर का कोई निशान नजर नहीं आता था। अब आप देखें अगर हम जिस तरह ये हवा और मट्टी चल रही है थोड़ा सा सफर करके आए तो पता चल जाएगा ये फलां सफर कर गया है, हमारे चेहरों पर मट्टी होगी या तो गुबार होगी। लेकिन हजरत उमर फरमाते हैं वो जो शख्स आया उसके चेहरे पर कोई सफर का निशान नहीं था। आगे फरमाते बला यअरिफुहु मिन्ना अहदुन, और हम में से कोई एक उसको जानता भी नहीं था। यानी अगर वो शख्स मदीनतुल मुनव्वरा का होता हम उसको पहचानते होते, अगर वो शख्स बहरे नशीब लाते उन पर सफर के आसार होते। कहते ना तो उन पर कोई सफर की अलामत थी और ना ही हम उनको पहचानते थे। हुआ क्या मध्य हत्ता जलसा इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो रसूल अकरम ताजदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास आकर बैठ गए। فَأَسْنَدَ رُكْبَتَيْهِ إِلَى رُكْبَتَيْهِ, उस शख्स ने अपने घुटनों को हुजूर के घुटनों से मिला दिया, हुजूर के बहुत ज्यादा करीब हो गया। और आगे फरमाते हैं وَوَضَعَ كَفَّيْهِ عَلَى فَخِذَيْهِ, उस आने वाले शख्स ने अपने दोनों हाथ अपनी इस तरह रानों पर रख दिया जो कि एक तालिब इल्म के इल्म हासिल करने का बेहतरीन तरीका है बैठने का। उस्ताद के सामने तालिब इल्म का हक भी यही बनता है कि वो तशहुद की हालत में बैठकर अपनी रानों पर हाथ रखकर कहे उस्ताद जी अब मुझे पढ़ाए। तो हजरत उमर फरमाते वो आने वाला शख्स भी हुजूर की बारगाह में ऐसे बैठा, अर्ज की या मोहम्मद अखबिरनी अनिल इस्लाम, ऐ मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मुझे फरमाइए, आप मुझे बताएं इस्लाम क्या है, आप इस्लाम के बारे में खबर दें। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब फरमाया अल इस्लाम अन तशहदा अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदन अब्दुहू व रसूलुहू, फरमाया इस्लाम यह है कि तू गवाही दे अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके सच्चे और बरहक रसूल हैं। यह है इस्लाम। इस्लाम किस चीज का नाम है? गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। और आगे फरमाया तुकीम अस्सलात, नमाज को कायम करने का नाम भी इस्लाम है। वतुति ज़कात, ज़कात अदा करने का नाम भी इस्लाम है। वतसूम रमज़ान, और रमज़ान मुबारक के रोजे रखने का नाम भी इस्लाम है। वतहज्जुल बैता इस्तताअ इलैहि सबीला, फरमाया अगर तुम्हारे पास हज करने की ताकत है, हज करने का जरिया है, तुम्हारे पास अल्लाह ने इतनी रकम की दौलत दी है कि तुम हज कर सकते हो, हज करना भी इस्लाम है। अब उस शख्स ने पूछ लिया इस्लाम क्या है, मेरे आका ने बता दिया इस्लाम गवाही देना, नमाज पढ़ना, रोजा रखना, ज़कात अदा करना, हज करने का नाम इस्लाम है। अब जब मेरे आका ने ये बता दिया वो आने वाले शख्स कहने लगे सतर्कत या रसूलल्लाह, या रसूलल्लाह आपने सच फरमाया। जब उसने ये बात कही तो हजरत उमर बिन खत्ताब फरमाते हैं फअजिबना अन यसअलहु व युसद्दिकहु, फरमाते हमने ताज्जुब किया कि वो आने वाला शख्स सवाल भी खुद कर रहा है और बात जवाब की तस्दीक भी खुद कर रहा है। सवाल तो वो करता है जिसको पता ना हो और तस्दीक वो करते हैं जिसको पता हो। तो फरमाते उसने खुद सवाल किया तो हमने समझे इसको पता नहीं है, लेकिन जब उसने तस्दीक की हम देखा ये तो पहले से जानते हैं, मामला कुछ और है। उसने फिर अर्ज की या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब फिर नहीं अनिल ईमान, मुझे इस्लाम का पता चल गया, आपने बता दिया इस्लाम क्या है, अब आप गर्म फरमाएं मुझे बताएं कि ईमान क्या है। इस्लाम का मुझे पता चल गया, अब ईमान जानना चाहता हूँ ईमान क्या है। दारदार मदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल ईमान अन तुमिन बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान रखना, अल्लाह पर यकीन रखना ये ईमान है। वमलाइकातिही व कुतुबिही व रुसुलिही, फरमाया उसके फरिश्तों पर ईमान रखना, उसकी किताबों और उसके रसूलों पर ईमान रखना, यकीन रखना ये ईमान है। व
बल कदर खैरी ही व शर्री, और फरमाया तकदीर पर ईमान रखना, तकदीर अच्छी हो या बुरी हो दोनों तकदीरों पर ईमान रखना, यकीन रखना, इसको ईमान कहते हैं। और पास बाद मौत यानी मरने के बाद उठने पर ईमान रखना, यकीन रखना, ये भी ईमान है। अब यहाँ पर आप एक बात समझाना चाहता हूँ, जरा तवज्जो करना। ये जो दो सवाल उस आने वाले शख्स ने पूछे और मेरे आका ने उनका जवाब दिया, इस पर निचोड़ ये बनता है, जुबान से ये कह देना, जुबान से इकरार कर लेना और दिल से तस्दीक कर देना कि अल्लाह एक है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, उसके फरिश्ते पर हक है, उसकी किताबें और उसके रसूल पर हक है, ये ईमान है, ये ईमान है। और इस्लाम क्या है? नमाज पढ़ना, रोजा रखना, हज करना, गवाही देना, ज़हरी अरकान का नाम इस्लाम है और दिल की तस्दीक का नाम ईमान है। अगर हम कलमा पढ़ लें, नमाज ना पढ़ें, हम मोमिन तो होंगे लेकिन मुसलमान नहीं होंगे। मुसलमान उस वक्त होंगे जब हम ज़हरी नमाज अदा करेंगे, जब हम नमाज रोजा हज ज़कात अदा करेंगे, उस वक्त मुसलमान होंगे। इसलिए अलामा इकबाल ने फरमाया, ये शहादत क्या है? उल्फत में कदम रखना है। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना, मुसलमान होना बड़ा मुश्किल है, हमने इसको आसान समझ लिया। मुसलमान, मुसलमानी का हक अदा करना, इस्लाम का हक अदा करना, अगर हम ये हक अदा करें तो फिर हमको दिन रात मेहनत करनी पड़ेगी, कोशिश करनी पड़ेगी और मुशक्कतें करनी पड़ेगी, उस वक्त हम कामिल मुसलमान होंगे। क्योंकि मुसलमान तो वो होता है, मेरे आके ने फरमाया अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, मुसलमान तो वो है जिसकी हाथ से भी मुसलमान महफूज रहे, जिसकी जुबान से भी मुसलमान महफूज रहे, जिसकी जुबान से किसी को तकलीफ ना पहुंचे, जिसके हाथ से किसी को तकलीफ ना पहुंचे, वो मुसलमान है। मुसलमान की तारीफ करने लग जाए बहुत ज्यादा तारीफें होंगी, लेकिन अगर ईमान की तारीफ करें, इस्लाम और ईमान में फर्क यही है कि ईमान तस्दीक का नाम है और इस्लाम ज़हरी अमल करने का नाम है। तो ये जवाब सुनने के बाद वो आने वाले शख्स फिर अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह आप मुझे खबर दें, अखबिरनी अन इहसान, मुझे इस्लाम का पता भी चल गया, मुझे ईमान का पता भी चल गया, अब आप मुझे बताएं कि इहसान क्या है। ताजदारे अदीना सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया अल इहसान अन ताअबुदल्लाह कअन्नका तराहु, फरमाया इहसान ये है कि तू अल्लाह की इबादत करे ये तसव्वुर रख कर के तू उस खुदा को देख रहा है, ये एहसान है, उस खुदा को देख रहा है। जब हम नमाज पढ़ें तो हम यही तसव्वुर करें कि हम खुदा को देख रहे हैं, परिलम तकुन तराहु फइन्नहु यराक, तवज्जो मेरी तरफ, परिलम तकुन तराहु फइन्नहु यराक, फरमाया अगर तू उसको ना देख सके फिर ये यकीन रख कि वो खुदा तुझे देख रहा है, क्योंकि वो खुदा को समी भी है, वो खुदा बसीर भी है, हर वक्त अपने बंदों को देख रहा है। जब हमारा ये यकीन हो जाएगा कि खुदा हमें देख रहा है, फिर हमारी इबादतों में भी इखलास आ जाएगा और हमारी इबादतों में खुशू व खुजू भी आ जाएगा और हम गुनाहों से भी दूर हो जाएंगे। कब? जब हमारा ये यकीन और इत्तिकाद हो जाएगा कि हमारा खुदा हमें देख रहा है। हजरत शाहरुखुद्दीन अल आलम मुल्तान शरीफ वाले, जब वो अपने उस्ताद साहब के पास पढ़ने गए, इल्म हासिल करने गए और तरीकत और तसव्वुफ हासिल करने गए, कुछ ही माह गुजरे, थोड़ा अरसा गुजरा, तो उस्ताद साहब फरमाने लगे कि तुम, आपको मेरी तरफ से इजाजत है, तुम कामिल हो गए हो, लिहाजा तुम जा सकते हो अपने घर को। जब दूसरे शागिर्दों ने ये बात सुनी तो कहने लगे उस्ताद साहब हमें, कोई कहने लगा मुझे 2 साल हो गए, किसने कहा मुझे 3 और 5 साल हो गए। शाह रुकनुद्दीन अल आलम को तो सिर्फ कुछ माह हुए हैं, कुछ हफ्ते गुजरे हैं, आपने इतनी जल्दी इनको सर्टिफिकेट अदा कर दिया और हमें आपने अभी तक वो सनद अदा नहीं की, वजह क्या है? आपने फरमाया अच्छा उस्ताद साहब ने कहा मैं आपके इम्तिहान देता हूँ, जो बंदा उस इम्तिहान में कामयाब हो जाएगा वो पास होगा और जो उस इम्तिहान में फेल हो गया वो फेल पड़ेगा, उसको और वक्त लगाना होगा। कहा ठीक है आप इम्तिहान ले लें। तो उस्ताद साहब ने फरमाया तुम सब जाओ, एक एक परिंदा पकड़ कर ले जाओ। वो तमाम शागिर्द चले गए,
हर किसी के हाथ में है कि परिंदा आ गया, कोई मुर्गी ले आया, कुछ ले आया, अरे आज परिंदे लेकर आ गए हो। जब परिंदे लेकर आ गए तो थोड़ा सा फरमाने लगे तुम सब छुरी भी लेकर आओ, एक एक छुरी ले आओ। वो तमाम शगीर शाहरुख दिन समय सारे एक एक छुरी लेकर आ गए तो उस्ताद साहब फरमाने लगे अब तुम सब चले जाओ, इन तमाम परिंदों को उस जगह पर जिबा करो जहां तुम्हें कोई देख ना रहा हो, जहां तुम्हें कोई ना देख रहा हो वहां जाकर के मुर्गी जिबा करके ले जाओ। सारे चले गए, शाहरुख दिन भी चले गए, दूसरे शगीर्द भी चले गए। सुबह से लेकर शाम तक उस्ताद साहब देखते रहे कि कौन आता है जिबा करके। जब शाम हुई सारे जो शगीर्द थे वो जिबा की हुई परिंदे लेकर उस्ताद साहब बारगाह में आ गए। जब वो आ गए अभी तक शाहरुखुद्दीन ना आए, थोड़ी देर के बाद वो आए तो अपना परिंदा जिंदा लिए हुए। अब ये देखकर शगिर्द कहने लगे उस्ताद साहब देखा आपने अपने शगिर्द रफीक को, शगिर्द रशीद को, इसको कोई जगह नहीं मिलेगी जहाँ कोई ना देख रहा हो, हमने तो जिबा कर दी। पूछे हाँ भाई तुमने कहाँ जिबा की? ये उस्ताद साहब मैंने दरवाजे के पीछे छुप कर जिबा की, वहां पे कोई नहीं देख रहा था। हाँ भाई तुमने कहाँ जिबा की? जी उस्ताद साहब मैंने अपने कमरे में कमरा बंद करके खिड़कियां और दरवाजे बंद करके जिबा की, मुझे वहां कोई नहीं देख रहा था। अलगर सबने बता दिया। जब आखिर में बारी एक शाहरुखुद्दीन की, पूछा तुम अपना परिंदा जिंदा देकर क्यों आयो, तुमने इसे जिबा क्यों नहीं किया? फरमाने लगे उस्ताद साहब आपने कहा था कि ये परिंदा उस जगह जिबा करना है जहाँ तुम्हें कोई ना देख रहा हो। मैं सुबह से लेकर शाम तक हर जगह पर गया, लोगों की आंखों से तो छुप जाता था लेकिन खुदा मेरा वहां भी देख रहा होगा। मैं जब भी देखता था, जहां भी जाता था, जिस कोने में जाता था, जिस नुक्कड़ में जाता था, फिर मुझे ख्याल आता था यार बंदों से जो छुप गया हो खुदा से कह देते हो, खुदा तो मुझे मेरी कोठी में भी देख रहा था, खुदा तो मुझे पर्दे के पीछे भी देख रहा था, खुदा तो मुझे कमरे के अंदर भी देख रहा था, मैं खुदा से कैसे छुप सकूं, इसलिए मैं अपना परिंदा जिंदा लेकर आ गया हूँ। मैं देखा ये है इम्तिहान, असल उसका ये यकीन हो गया है, उसका कामिल और पुख्ता यकीन हो गया है कि खुदा मुझे देख रहा है, लिहाजा वो पास है, तुम अभी और मेहनत करो, तुम पढ़ो। तो ये है असल यकीन, जो कि मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, एहसान ये है अल्लाह की इबादत करे ये तसव्वुर रख कर के तू खुदा को देख रहा है। अगर तू खुदा को ना देख सके फिर ये यकीन रख के वो खुदा तुझे देख रहा है। जब हमारा ये यकीन कामिल हो जाएगा फिर हमारी इबादत में इखलास भी आ जाएगा और हमारी इबादत में खुशू व खुदू भी आ जाएगा। ये तीन सवाल करने के बाद वो आने वाले शख्स अर्ज करने लगे या रसूल अल्लाह या मोहम्मद अखबिरनी अन साअत, अब आप मुझे बताएं कियामत के बारे में, कियामत की खबरें मुझे दें। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया मन मसूल वाहा बिआलम मिन السائل, फरमाया जिससे सवाल किया जा रहा है वो सवाल करने वाले से ज्यादा नहीं जानता। ऐ जिब्रील जितना तुम जानते हो उतना मुझे भी पता है, जितना मुझे पता है उतना तुम भी जानते हो, बाकी आगे की जो खबरें हैं वो एक राज है, कयामत एक राज है। फिर वो शख्स अर्ज करने लगा या रसूल अल्लाह ठीक है, अगर आप मुझे कयामत के मुतल्लिक वाज़ह खबरें नहीं दे सकते, वाज़ह खबरें आप बयान करना मुनासिब नहीं समझते, अखबिरनी अन अमारातिहा, फिर मुझे कियामत की कुछ निशानियां बता दें। अब उस हदीस के अंदर कियामत की जो निशानी बताई गई आप जरा गौर से सुनना, कहीं वो हम पर तो सच्ची नहीं आ रही, अगर आ रही है तो हम खुदा की बारगाह में गिड़गिड़ाकर तौबा और इस्तिगफार करें और अपने गुनाहों की माफी तलब करें। तो मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया उसकी निशानी ये है अंतरल कुफातल मुरातल आलता, फरमाया तू देखेगा ऐसे शख्स को जिसकी पाँव में जूती तक नहीं होगी, नंगे पाँव चल रहा होगा सारा दिन, उसके बदन पर कमीज भी नहीं होगी, अलआलता और वो फकीर होगा, मोहताज होगा, लोगों से मांगता फिर रहा होगा, लेकिन होगा क्या, ज्यादा ताबअलून फिल बुनियान, अपने घर बनाने में एक दूसरे पर फख्र करेंगे, एक कहेगा मेरा कमरा बड़ा हो, दूसरा कहेगा नहीं थी मेरी कोठी बड़ी होगी। एक शख्स कमरा बनाएगा 10 फुट पर, दूसरा 20 पर बनाएगा, एक 20 पर बनाएगा तो दूसरा कहेगा नहीं कि मेरा 30 फुट पर होना चाहिए और मेरा ज्यादा हसीन होना चाहिए, मेरी कोठी ज्यादा बुलंद होनी चाहिए। पर मैं जब तुम ये देखोगे शाह, हालांकि वो बकरियां चराता होगा, उसकी हालत तो ये है पाँव में जूती तक नहीं है, बकरियां चराने वाला है, लेकिन घर बनाता है तो कहता है कि मेरा घर सबसे ऊंचा हो, ये कयामत की निशानी है। पर मैं जब तुम ऐसे हालात देखो फिर समझ लो कि कयामत करीब है। जब
हजरत है वो आने वाले शख्स रसूलुल्लाह की बारगाह में ये सवाल करके चले गए। हजरत उमर बिन खत्ताब फरमाते वाला बिस्तु मलिका, मैं कुछ देर ठहरा, कुछ देर ठहरने के बाद हुजूर ने फरमाया या उमर अतदरी मन साइल, ऐ उमर बिन खत्ताब क्या आप जानते हैं कि जो शख्स ये सवाल करता आपका ये कौन था। हजरत उमर बिन खत्ताब अर्ज करने लगे अल्लाह व रसूलुहु आलम, या रसूलल्लाह अल्लाह जानता है या आपका रसूल जानता है, हमें नहीं पता वो कौन था, हम तो बस यही देख रहे थे ना उसका सफर के आसार थे और ना ही हम उसको पहचानते थे, हमें नहीं पता वो कौन थे, आप बता दें। फरमाया हाजा जिब्रील व अताकुम यानी मुबीनकुम, ताजदार एक बयान है फरमाया कि जिब्रील अमीन थे तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने आए थे। हम खुश नसीब नहीं है कि रसूलुल्लाह की उम्मत में अगर हैं तो खुद हुजूर भी हमें दीन सिखा रहे हैं और खुदा के हुक्म से जिब्रील भी डायरेक्ट हमें दीन सिखा रहे हैं। तो ये था इस्लाम और ईमान। और एक बात याद रखें, जैसा कि आपको पहले मैंने बताया कि इस्लाम ज़हरी अरकान का नाम है, फराइज अदा करने का नाम है। अगर हम सिर्फ ये उम्मीद रखें अल्लाह ताला हमारी बख्शिश फरमा देगा, जरूर फरमाएगा, लेकिन ये उम्मीद रखना बिल्कुल ठीक नहीं है। हम ना तो रोजे के करीब जाएं, ना नमाज और हज के करीब जाएं, ना हम ज़कात के करीब जाएं, और ये यकीन रख लें, उम्मीद रख लें कि खुदा बख्शिश फरमा देगा, देखी जाएगी आगे खुद ब खुद देखा जाएगा। तो ये हम जहालत में हैं, हम नादानी में अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं। अब जो आपको हदीस सुनाने लगा, ये हदीस सुनकर जरा गौर करें कि सहाबाए किराम ने अपने आप को किस तरह अमल करने पर काबू किया और किस तरह उन्होंने अमल में कोशिश की। वो सिर्फ उम्मीदें लगा कर नहीं बैठे रहे, सिर्फ उन्होंने खुदा तआला से उम्मीदें नहीं लगाई बल्कि उम्मीद भी रखी, खुदा का खौफ भी रखा। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आप फरमाते हैं कि हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर थे। तवज्जो है आपकी, ताजदार अंबिया की बारगाह में हम हाजिर थे। कहते हैं कि अचानक रसूल अकरम उस महफिल से उठे और तशरीफ लेकर चले गए। फरमाते जब थोड़ी देर गुजर गई हम परेशान हो गए, हमारे दिल में खौफ आया, यार रसूलुल्लाह अकेले चले गए, शायद कहीं कोई दुश्मन आपको नुकसान ना पहुँचा दे, कोई दुश्मन आपको तकलीफ ना पहुँचा दे। तो हजरत अबू हुरैरा फरमाते हमारे दिल में यही खौफ आया कि हम हुजूर के पीछे दौड़ पड़े, हम जाकर देखें कि हुजूर किस हाल में हैं, हुजूर कहाँ तशरीफ फरमा रहे हैं। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं हम हुजूर को ढूंढते ढूंढते बनू नज्जार के एक बाग के पास आए, तो आप फरमाते मैंने उस बाग के चारों तरफ चक्कर लगाया, अंदर जाने के लिए मुझे कोई रास्ता ना मिला। फिर फरमाते मैंने देखा कि बाहर के एक कुएं से छोटी सी नदी, छोटा सा खाला उस बाग की तरफ जा रहा है। हजरत अबू हुरैरा फरमाते मैं ऐसे इकट्ठा हुआ जिस तरह लोमड़ी इकट्ठी होती है। यह हदीस का अल्फाज है, फरमाया अहतफिसु कमा यहतफिसु सालक, मैं अपने आप को इस तरह सुखाड़ लिया जिस तरह लोमड़ी सुखड़ जाती है। मैं बाग के अंदर गया, क्या देखता हूँ, रसूलुल्लाह तशरीफ फरमा रहे हैं। रसूलुल्लाह ने मुझे देखकर फरमाया अबू हुरैरा तुम आए हो? जी या रसूलुल्लाह। कैसे आना हुआ? अर्ज किया रसूलुल्लाह आप हमारे दरमियान मौजूद थे, आप उठकर चले आए, इतनी देर गुजर गई, हम परेशान हो गए, कहीं आपको कोई दुश्मन तकलीफ ना पहुंचा दे, कहीं कोई काफिर आपको नुकसान ना पहुंचा दे। या रसूलुल्लाह हमारे दिल में यही खतरा लग हुआ, इसलिए हम आपको तलाश करने आ गए। मैं जाकर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया हाते नालैया, ये लोग मेरे दोनों नालायक शरीफ। हुजूर ने अपने नालायक मुबारक अता फरमा दिए, अपने जूते मुबारक अता फरमा दिए। फरमाया ऐ अबू हुरैरा बहन चले जाओ, इस बाग के पीछे तुम्हें जो शख्स भी मिले जो गवाही देता हो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, मोहम्मद मुस्तफा उसके सच्चे और बरहक आखिरी रसूल है, जो गवाही दे हमें उसको जन्नत की खुशखबरी देते जाओ। अब हजरत अबू हुरैरा खुशी से बाहर आए, फरमाते हैं मेरी पहली मुलाकात की हजरत उमर से हो गई। वो शख्स जो बड़ा दिलेर था, जो बड़ा लड़र था, बड़ा ताकतवर और बहादुर थे, फरमाते मेरी पहली मुलाकात हजरत उमर से हो गई। हजरत उमर ने फरमाया अबू हुरैरा रसूलुल्लाह की नालायक मुबारक का तुम क्या कर रहे हो? अर्ज किया ऐ उमर बिन खत्ताब मेरे आका ने मुझे ये नालायक शरीफ दिए हैं और हुजूर ने फरमाया है कि तुम्हें जो बंदा भी मिले उसको जन्नत की खुशखबरी दे देना। हजरत अबू हुरैरा कहते हैं उमर बिन खत्ताब ने मेरे सीने पर एक मुक्का दे मारा, उन्होंने मुक्का मारा तो आप फरमाते मैं जिद के नीचे और होने लगे हजरत अबू हुरैरा जिस तरह बच्चे रोते हैं और रोते रोते हुजूर की बारगाह में पहुंच गया। पीछे हजरत उमर भी आ गए, मेरे आके फरमाया ऐ उमर तुमने क्या किया? अर्ज की या रसूलल्लाह क्या आपने इनको भेजा है?
नालायक देखकर मेरे आगे रुका, मैंने हाँ मैंने इसको कहा है। तो हजरत उमर बिन खत्ताब ने दस बस्ता हुजूर की बारगाह में अर्ज की, या रसूलल्लाह आप लोगों के लिए खुशखबरी ना दें, आप लोगों को छोड़ दें वो अमल करते रहें, अगर आप ये खुशखबरी देते रहेंगे लोग अमल छोड़ देंगे, अगर हम ऐसे ही लोगों को जन्नत की टिकटें देते रहें कौन नमाज की करीब आएगा, अगर हम ऐसे ही लोगों को जन्नत की बिशारतें देते रहे कौन होगा जो रोजा रखने के लिए तैयार होगा। या रसूल अल्लाह करम फरमाए, आप तो फरमान हक है, जन्नत की बिशारत हक है, लेकिन या रसूल अल्लाह मैं अर्ज करता हूँ, मैं अपील करता हूँ आप मेहरबानी फरमाए कि लोगों को ये बिशारत ना दें। तो मेरे आका ने फरमाया कर ले, ठीक है वो हैरा हजरत उमर कहते हैं तो फिर लोगों को बिशारत ना दो। आप इस हदीस पर आप जरा गौर करें, आजकल के हमारे नाथवा आजाद जो आकर महफिलों में बिशारतें दे देते हैं और फिर हम नहीं समझते कि नमाज भी जरूरी है, हम नहीं समझते कि रोजा भी जरूरी है, हम नहीं समझते कि जकात भी जरूरी है, हम इस्लाम के सारे अरकान भूल जाते हैं, बस ये है कि हमने महफिल मिलाद करा ली हमें जन्नत के टिकट मिल गए, बिल्कुल हम नजाने में है। अगर हम सहाबा किराम को तरीके को अपनाएं, रसूलुल्लाह की अहादीस को पढ़ें तो हमें यही मिलता है, इस्लाम आमाल का नाम है, इस्लाम अमल करने का नाम है, इस्लाम अरकान इस्लाम को अदा करने का नाम है, और इस्लाम अपने आप को मुशक्कत में डालने का नाम है। इस्लाम तो वह है जो सहाबा इकराम ने हमें करके दिखाया, उन्होंने पेट पर पत्थर बांध कर भी रब के हुक्म की नाफरमानी नहीं की, हम क्यों करते हैं। तो दोस्तों इस्लाम अमल का नाम है, अमल से बनती है जिंदगी, जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपनी फितरत में ना नूरी है ना नारी, तो हमें अमल करना होगा और दीन इस्लाम पर चलना होगा, दीन इस्लाम के अहकाम को समझकर उन पर अमल पैरा होना ही असल इस्लाम है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको कामिल इस्लाम की दौलत अता फरमाए, अल्लाह तआला हमारे ईमान को सलामत फरमाए, अल्लाह हम सबको ईमान की इस्लाम की नसीब फरमाए, आमीन। वा अखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।